जब मैं सफ़ा मरवा चलता हूं तो मुझे अम्मा हाजरा का ख्याल आता है कि हम तो गैलरी में चल रहे हैं बड़े आराम से। वो तो एक पहाड़ पे चढ़ती उतरती, दूसरे पे चढ़ती उतरती। उन्हें पता था अल्लाह की कसम कोई इंसान नहीं, लेकिन बच्चे को तड़पना देख नहीं रही मां, देखने की जुर्रत नहीं है। सफा मरवा, सफा मरवा, सफा मरवा, सफा मरवा। साथ जैसे कि हदीस में आता है कि एक मर्तबा इंसान कहता है सुभान अल्लाह, तो जन्नत में उसके लिए गोया कि एक बीज बनकर एक दरख्त की शक्ल इख्तियार करेगा और परवान चढ़ाएगा अल्लाह ताला उन दरख्तों को।